so high. Don't be afraid of falling. हेलो फ्रेंड्स, सत श्री अकाल। की हाल चाल? वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल। और की हाल चाल तुहाडे सारिਆਂ ਦਾ? ਅੱਜ ਆਪਾਂ ਜਾ ਰਹੇ ਸੀ ਥੋੜਾ ਘੁੰਮਣ ਫਿਰਨ ਲਈ, ਡਰਾਈਵਿੰਗ ਕਰ ਰਹੇ ਸੀ। ਸੋ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਗੱਲਾਂ ਕਰਾਂਗੇ ਥੋੜੀ ਜਿਹੀਆਂ, ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਕਰਾਂਗੇ ਕਿਉਂਕਿ ਆਪਾਂ ਡਰਾਈਵ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਡਰਾਈਵ ਕਰਨੇ ਗੱਲਾਂ ਕਰਨੀਆਂ ਚੰਗੀਆਂ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਅਗਰ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਵੱਲ ਨਾ ਦੇਖ ਸਕਾਂ ਤਾਂ ਗੁਸਤਾਖੀ ਮਾਫ। तो थोड़ा थोड़ा मैं करना भी इंटरेक्ट होता रहांगा, ठीक है जी। गड्डी चलानी भी ज़रूरी है। ओके, सो शुरू करते हैं अज का नवा ब्लॉग। अज असी जा रहे हैं थोड़ा जिहा घूमन फिरन लई, ते घूमन दे नाल नाल आपां थोड़ियां गल्लां भी करांगे ते तुहानूं सारिआं नूं थोड़े बहुते अज बाहर के नज़ारे भी दिखावांगे। नज़ारे की है, धुप्प बड़ी तिखी लगी हुई है, बहुत ज़्यादा धुप्प तिखी लगी। चलो मिलते हैं आगे वीडियो दे विच। मोबाइल हाथ चढ़िया सी, इस करके नीचे करना पै गया क्योंकि तुहानूं पता है कि पुलिस वाले खड़े। शायद आई थिंक ना अगे कुछ होया वा, अगे कोई एक्सीडेंट वगैरह होया जिहदे करके शायद मे बी ट्रैफिक इन्होंने रूट चेंज कर दिता, इन्होंने डाइवर्ट कर दिता है। आई थिंक सो, लेट्स सी की होया है। जाम लगा है, पता नहीं कहदा की गल हो गई है। जाम लगने का रीज़न की है भाई, की हो गया? मेरे ख्याल में तो कोई एक्सीडेंट ही होया, शायद मे बी एक्सीडेंट होया है। इस साइड होया है, शायद एक्सीडेंट ही है। हाँ एक्सीडेंट ही है, ट्रक का या ट्रक समथिंग कुछ होया है। की होया भाई ट्रक नूं? की हो Cause we'll be in the top love. Don't be afraid of falling. Cause you know we're gon' fly. ही है, और कोई रीज़न नहीं है। ट्रक करके थोड़ी ट्रैफिक जाम हो गई है, और कोई रीज़न नहीं है। भाई आ देखो, उन्होंने इतने कट्टी हुई कॉलोनी, बड़ी शानदार कट्टी हुई है। अगर तुम नज़र आई हुई, नहीं नज़र आई तो माफ़ी चाहना है।